मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास लावा का स्मार्टफोन है और उसमें कुछ भी टाइप करने पर कीबोर्ड वाइब्रेट कर रहा है, वाइब्रेशन आ रही है, तो इसे बंद कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप को ओपन करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, एडिशनल सेटिंग्स करके एक ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। फिर कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। फिर मैनेज कीबोर्ड पर क्लिक करिए। ऊपर में कीबोर्ड का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। एक और तरीके से डायरेक्टली आप यहां पे आ सकते हैं। तो बेसिकली कीबोर्ड जब आप ओपन करोगे तो कीबोर्ड में ही मिडल में सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। फिर आप सेम पेज पे आ जाओगे। सेकेंड नंबर पे प्रेफरेंसेस का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए और यहाँ पर जो है ना वो हैप्टिक फीडबैक ऑन की प्रेस का ऑप्शन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद बैक आकर चेक करिए टाइप करके, यहाँ पे कीबोर्ड जो है वो बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करेगा।